भाई पूरा दिन लग गया इस वीडियो को ढूंढने के चक्कर में। देखिएगा इस वीडियो को पूरा देखिए, मजा आने वाला है। रुको जरा बेटा, आज तेरे रिश्ते वाले आ रहे हैं। अगर वो तुझे बाइक दे तो कार मांगिए, और अगर वो पंखा दे तो एसी मांगिए। बड़ी बड़ी और महंगी महंगी चीज मांगिए। ठीक है पापा। लेकिन एक सेकंड, बेटा दहेज में बाइक दूंगा ना, मैं तो कार लूंगा। चलो ठीक है, कार ले लियो और पंखा दूंगा। ना, मैं तो एसी लूंगा। अरे मैं अपनी बेटी भी तो दे रहा हूँ। अजी मेरा मुंह ले रहा है बेटी को, मैं तो उसकी माँ लूंगा। तुझे माँ चाहिए, मैं दूंगा तुझे माँ। राम का बच्चा अच्छा खासा